तो पानी पीजिए। ये पानी की तलाश में आई है, लोटे में पानी भरा हुआ है, उसी को पीना चाहती है। गर्मी आ गई है भाइयों, सभी लोग अपने अपने छत में चिड़ियों के लिए पानी रखना स्टार्ट कर दें। बहुत ही पुण्य का काम है ये। देखिए ये लोटे में पानी है, तो इसको पीने के लिए ये चिड़िया उड़ रही है। आप लोग भी ऐसे ही पानी रख दें ताकि चिड़िया आकर के पानी पीते रहें। देखिए।